हेलो फ्रेंड्स। अगर आपके साथ भी कुछ ऐसा प्रॉब्लम हो रहा है, जब भी आपके मोबाइल में कोई भी कॉल करता है या कॉल आता है तो उस कॉल आने के समय आपके मोबाइल में कोई भी साउंड नहीं होता है, आपके मोबाइल नॉर्मल मोड में है और आपके मोबाइल में जितने भी साउंड है वो फुल है, फिर भी आपके मोबाइल में कोई भी रिंगटोन नहीं बजता है और कोई भी साउंड नहीं होता है, आपके मोबाइल एकदम नॉर्मल मोड में है, कोई भी वाइब्रेशन साइलेंट मोड में नहीं है, फिर भी आपके मोबाइल में अगर साउंड नहीं हो रहा है तो आज की इस वीडियो में 100% सोल्यूशन मिल जाएगा। इसलिए आपको वीडियो को लास्ट तक देखना है। मैं गारंटी के साथ कह सकता हूँ 100% आपको ये सोल्यूशन मिल जाएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले आपके मोबाइल में सेटिंग्स ओपन करना है। सेटिंग्स ओपन करने के बाद आपको साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन मिलेगा, उस ऑप्शन में जाना है। फिर आपको नीचे एक ऑप्शन मिलेगा रिंगटोन, तो आपको रिंगटोन ऑप्शन में इंटर करना है। तो मैं इधर रिंगटोन में जाके सिम ऑन, मेरा जो सिम ऑन है, सिम ऑन में ये प्रॉब्लम हो रहा है तो आपको सिम ऑन सिलेक्ट करना है। अगर आपके मोबाइल में सिम ऑन ऑप्शन नहीं है तो रिंगटोन का ऑप्शन होगा, तो रिंगटोन पर क्लिक करना है। फिर इस पर क्लिक करने के बाद आप इधर देख पाओगे कि आपका जो रिंगटोन है वो नन पे सिलेक्ट है। नन का मतलब है इसमें कोई भी रिंगटोन नहीं बजता है, या इधर कोई भी साउंड नहीं होगा। आपके मोबाइल अगर नॉर्मल मोड में भी है फिर भी कोई भी साउंड नहीं होगा अगर कोई आपको कॉल करेगा तो। और ये जो डिफ़ॉल्ट है इसमें साउंड है। तो आपके मोबाइल में ये जो नन है, आपके मोबाइल में हो सकता है नन, साइलेंट, नो रिंगटोन, ऐसा कुछ ऑप्शन होगा। तो वो अगर आपके मोबाइल में सिलेक्ट है तो 100% आपके मोबाइल में कोई भी साउंड नहीं होगा। कोई भी कॉल करे आपके मोबाइल में कोई भी साउंड नहीं होगा। तो आपको करना क्या है, आपको कोई भी एक डिफ़ॉल्ट रिंगटोन को सिलेक्ट करना है, ये नन को हटा देना है। जो भी आपको अच्छा लगे उस रिंगटोन को सिलेक्ट करने के बाद आपको बैक आ जाना है। फिर ये रिंगटोन आपके मोबाइल में सेट हो जाएगा। फिर जब भी कोई आपको कॉल करेगा या आपके मोबाइल में कोई भी कॉल आएगा तो ये रिंगटोन बजना शुरू होगा और आपके मोबाइल में साउंड भी होगा। तो यही था सोल्यूशन। तो आशा करता हूँ मेरा आज की इस वीडियो आपको अच्छा लगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और हो सके तो हमारे छोटे से चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं अगले और एक इंटरेस्टिंग वीडियो में।